अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के करम और फजल से आप सब खैर वफियत से होंगे। तो जनाब आज की न्यू वीडियो को करते हैं आगाज़। तो उम्मीद करता हूँ आप खैर वफियत से होंगे। मैं शेख इम्तियाज़, ओनर ऑफ यूट्यूब चैनल शेख व्लॉग 9662। ठीक है, मैं ओनर ऑफ यूट्यूब चैनल शेख व्लॉग 9662 का ओनर हूँ और ये सिर्फ़ और सिर्फ शेख व्लॉग 9662 ट्रैक्टरों की फॉर सेल का चैनल है। सिर्फ़ और सिर्फ इस चैनल पे ट्रैक्टरों के फॉर सेल की वीडियो आती है। तो MF 385 फॉर सेल लेकर आया हूँ। ओल्ड मॉडल परकन मॉडल 385 फॉर सेल 2003 का मॉडल है। बहुत ही मुनासिब प्राइस में, बहुत ही सस्ता मुनासिब प्राइस में मैसी फर्गूसन का 385 बिग ट्रैक्टर फॉर सेल। तो जनाब जो ट्रैक्टरों के लवर दोस्त भाई हैं, इम्प्लीमेंट ज़री औज़ारों के, तो वो हाज़िर हूँ। परकन मॉडल है जनाब, परकन लवर 385 वो भी हाज़िर हूँ। आज आप दोस्तों की खिदमत के लिए मैं लेके आया हूँ 385 इंजन मैकेनिकल का। बहुत अच्छा खुश्क ट्रैक्टर है, कोई लीकेज वगैरह नहीं है ट्रैक्टर में और ना ही कोई टूट भाज है ट्रैक्टर में। ट्रैक्टर अच्छी खासी कंडीशन में है, जेन्युइन तो नहीं कह सकते। परकन लवर हाज़िर हूँ। आज आप दोस्तों की खिदमत में स्पेशल लेके आया हूँ मैसी फर्गूसन का 385 फॉर सेल। काफ़ी दोस्त भाई कमेंट कर रहे थे कि भाई 640 की वीडियो ज़्यादा लगाया करो। लो प्राइस में ट्रैक्टर है तो दोस्त भाइयों से गुजारिश है कि भाई जो भाई दोस्त ज़्यादा मुझे वीडियो ट्रैक्टरों की सेंड करते हैं, जो आती हैं उन्हीं की लगानी होती है। मैं खुद से 640 कहाँ से लेके आऊँ। 640 और फोर्ड बड़े और इसके बेलारुस MTZ 50 जो हैं दोस्त बाबों की गुजारिश होता है कि उनकी वीडियो ज़्यादा लेके आया करें। तो इंशाल्लाह दोस्तों मैं आप दोस्तों की बातों पे पूरा उतरने की फुल कोशिश करूँगा कि जितनी जल्दी आप लोगों के लिए पुराने से पुराने मॉडल फॉर सेल लेके आऊँ। ये जनाब टायर कंडीशन है, देख सकते हैं आप। इसके टायर साफ़ सुथरे हैं, कहीं से टूटे हुए नहीं हैं, गुड्डी टूटी हुई नहीं है, कट वगैरह नहीं है, साफ़ सुथरे अच्छी कंडीशन में जितने टायर हैं 6-7 आने हैं आप लोगों के सामने है। 7 से 8 आने टायर है, रिम शिम साफ़ सुथरे हैं। मडगार्ड आप देख सकते हैं इसको, बिग ट्रैक्टर फॉर सेल। ये रिम कंडीशन है, आप देख सकते हैं करीब से। रिम भी साफ़ सुथरे हैं, रिपेंट हैं लेकिन साफ़ सुथरे हैं, कहीं से टूट भाज नहीं है रिम कंडीशन की। बहुत ही अच्छी खासी कंडीशन में ट्रैक्टर की मुनासिब प्राइस है। परकन मॉडल है 385, इस प्राइस में मिलना बिल्कुल नामुमकिन है। एक नामुमकिन है, बिल्कुल नामुमकिन ट्रैक्टर है ये इस प्राइस में मिलना। तो ये ट्रैक्टर के ओवरऑल बैक साइड की कंडीशन है, आप देख सकते हैं बैक साइड की कंडीशन। सामान के साथ ट्रैक्टर को सिर्फ और सिर्फ छत लगी है, बकाया कोई चीज़ नहीं लगी हुई, ना हिच लगी हुई है, ना ही बम्पर, ना ही फटा सीट, कोई चीज़ नहीं लगी हुई, सिर्फ छत लगी हुई है। आंडा नक्का टूपों का साफ है, गोल्डन लिंक के पूरे हैं, हर चीज़ ओके है, चालू है। ये दूसरी साइड का आप टायर देख सकते हैं, इसकी कंडीशन। ये टायर भी साफ़ सुथरा है, 7-8 आने टायर है। गुड्डी थोड़ी बहुत टूटी हुई है, ज़्यादा टूटी हुई नहीं है, कोई क्रैक वगैरह या टायरों को जो त्रेड़ें होती हैं वो नहीं है। ठीक है, तो ये इसकी पेटी की कंडीशन है। तो उससे पहले जिस भी ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें शेख व्लॉग 9662 को, घंटे के निशान को ऑल पे कर दें और साथ ही वीडियो पे लाइक और कमेंट कर दें। ठीक है, वीडियो पे लाइक कमेंट कर दिया करें तो मैं दोस्तों आप लोगों की खिदमत में हर किस्म ट्रैक्टर फॉर सेल की वीडियो लेके आता हूँ, नए पुराने ओल्ड न्यू मॉडलों की, ऑल कंपनियों के, ऑल ट्रैक्टरों की। ये इसकी दूसरी साइड की टायर कंडीशन है, आप देख सकते हैं रिम शिम साफ़ सुथरा है, मडगार्ड सीधे पदरे हैं, टायर शेयर जितने हैं अच्छे खासे हैं। बाकी मैं आपको इसकी मुकम्मल डिटेल देता हूँ, इसका मॉडल, कीमत, लोकेशन, मालिक का मोबाइल नंबर। पुराना मॉडल है, परकन ट्रैक्टर है जनाब, परकन इंजन है, परकन सारा कुछ है। ये गियर बॉक्स कंडीशन देख सकते हैं, खुश्क ट्रैक्टर है, कोई लीकेज वगैरह नहीं है। ठीक है, 385 के जो लवर है उनको खास पता हो तो मैं आप लोगों का टाइम वेस्ट भी नहीं करता, गाड़ी के रिव्यू ले चलता हूं ताकि आपको मॉडल, कीमत, लोकेशन और मालिक का मोबाइल नंबर मिल सके और आप रब्ता कर सकें। ठीक है, ये इसकी पेटी की कंडीशन है, देख सकते हैं आप। तो मॉडल है 2003 का। ठीक है, 2003 मॉडल है, MF 385 परकन। इसकी जो लोकेशन है, लोकेशन इसकी है जनाब मुल्तान की लोकेशन पे ये ट्रैक्टर देखा जा सकता है। घर में खड़ा है, किसी शोरूम वगैरह पे नहीं खड़ा। कीमत की, प्राइस की बात करें जनाब तो मालिक ओनर इसकी डिमांड कर रहा है 17,50,000 रुपये। ये इसकी ओवरऑल फुल कंडीशन है, आप देख सकते हैं शो का।
17,50,000 डिमांड है। मौके पे कमी पेशी प्यार मोहब्बत हो जाएगी। मालिक का मोबाइल नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है, मालिक से डायरेक्ट रब्ता कर ले। लेन देन का हमारा कोई तलक नहीं, लेन देन मालिक के साथ खुद कर ले, हमारा काम है वीडियो बना के लगा देना। इस प्राइस में 385 मिलना नामुमकिन है। 17,50,000 से में मौके पर कमी पेशी हो जाएगी। पुराना पर कंट्रैक्टर है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट कर दें। बाकी इंशाल्लाह मुझे इजाज़त मिलेंगे नई वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।